स्वागत है आपका इलेक्ट्रो एम्पलीफायर यूट्यूब चैनल में। तो ये हमारा एक 600 वाट का एम्पलीफायर रेडी किया है हमने क्लास ए बी। जो NPN PNP बोर्ड आता है उससे हम लोगों ने टोटल NPN बोर्ड बनाया है, इसको मॉडिफिकेशन करके इसका। तो इसमें 5200 बस लगा है, 1943 में लगा नहीं है, दोनों साइड 5200 ट्रांजिस्टर है, ठीक है। और इसका मैं आपको सप्लाई चेक करा दूं तो इसका DC सप्लाई जो आ रहा है वो इसके प्लस वाला पॉइंट ये आए यहाँ आएगा, ये देखिए 54 वोल्ट है, -.54 वोल्ट, ठीक है। ये हम इसका आउटपुट वोल्टेज में इसका लगा देते हैं, ठीक है। ये अपन को आउटपुट वोल्टेज दिखाएगा 1 किलोहर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी पे। हम फ़ोन से इसमें 1 किलोहर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी डाल रहे हैं, हम देख सकते हैं ये 1 किलोहर्ट्ज़ की फ्रिक्वेंसी डाल दी हमने। ये हमारा लोड लगा हुआ है वहाँ पे, तो यहाँ से वॉल्यूम बढ़ाते हैं, इसका वॉल्यूम यहाँ से बढ़ रहा है, देखिए यहाँ पे इसका अपन को 46 वोल्ट आउटपुट में मिल रहा है, लोड आप देख सकते हैं, ठीक है। ये आप लोड देख सकते हैं, $46 वोल्ट अपन को मिल रहा है, कोई विदाउट हीट, बढ़िया काम कर रहा है ये, ठीक है, देख सकते हैं। और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें क्योंकि इसके बाद क्लास D का भी वीडियो बहुत तगड़ा आने वाला है। तो जैसा भी रहेगा आपको अपडेट मिलती रहेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इसका बेल